क्या हुआ था साहब इनको? इनके वेरिकोज प्रॉब्लम हो गई थी। वेरिकोज प्रॉब्लम हो गई थी। अच्छा। अक्सर ये प्रॉब्लम जैसे कि डिलीवरीज के बाद में हो जाती है, या जैसे ज़्यादा खड़े रहने वाली जैसे हो जाती है, लेडीज़ों में ज़्यादा खड़े रहने का काम हो जाता है। तो इनके अभी से ये अपने पास में आए थे, कितने हफ्ते भर पहले आए थे, कितने दिन पहले आए थे आप? मतलब कि 9 दिन पहले। 9 दिन पहले आए थे। तो 9 दिन पहले जब आप आए थे उस दिन इनकी स्थिति बड़ी खराब थी। इनको जब ये इनके हस्बैंड ये जो लेके आए थे टेम्पो में, ऑटो में लेके आए थे, उठ भी नहीं पा रही थी। मतलब कि इतनी सोजन थी कि चल भी नहीं पा रहे थे। मतलब कि इनको उठा के मतलब कि जो भी वो करूँ। अब तो फिर भी काफी पहले से बहुत काफी। रिलैक्स रिलैक्स फ्री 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 फ्री। बस अब ये मेरा हाथ है, नीचे घुटना दबाओ, हाँ फिर छोड़ो, फिर घुटना दबाओ। ये एक्सरसाइज आपने घर पे बराबर करनी है ना। घुटने को टाइट करना है, छोड़ना है, घुटना टाइट करना है, छोड़ना है, ठीक है। ये आपको बराबर एक्सरसाइज करनी है। गर्म पानी के कोयले का सेक बराबर करना है, और जितना होती कोशिश पंजे को ये हल्का हल्का यूं अब आप चलाना शुरू करो, और धीरे धीरे अपने को काम अब शुरू करना है। मतलब नॉर्मली जो भी छोटा मोटा काम है वो आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि जैसे मैंने आपसे कह दिया कि आप काम शुरू करें तो आपने हेवी वजन का काम नहीं करना है। ज़्यादा पानी भरना, हेवी कपड़े धो के ले जाना, ज़रूरत से ज़्यादा अति वाला काम अपने को नहीं करना है। हाँ, धीरे धीरे स्टार्टिंग करो ताकि वो अपना प्रैक्टिस में आना शुरू हो जाए। चाय पानी बना ली, नॉर्मली जैसे घर का छोटा मोटा काम है वो आप शुरू करो। अब आप करवट लेके बैठो इस पोजीशन से, सीधे ना तो उठना है ना सीधे लेटना है, बैठो। हाँ जी। अब आप नीचे उतर के अब देखो आराम से भगवान का नाम लेके चले। अब आप आराम से सीधे ग्राउंड लगाओ, सीधे। की वही पोजीशन थी जो बिल्कुल चला नहीं जा रहा था इनसे। हाँ, घुटना सीधा रख के स्ट्रेट चले, घुटना स्ट्रेट सामने देख के चलो। अब ऐसे ही आपने यूं सामने देख के आना है, सीधे चलते हुए, घुटना स्ट्रेट रख के चले। ठीक है, बस। अब आप छोटी आपने दवा दे देता हूँ, उस दवा को आपने हल्के हल्के से घर पे लगाते रहनी है, और गर्म पट्टी आपके पास में रखी है। तो दवा लगाने के बाद में गर्म ग्रेप पट्टी हल्के हल्के से आप यूज लगा के बांध देना। नहीं तो उस दिन मैंने आपको एक स्टूडेंट मोजा दिया था निकेप लगाने के लिए, चाहे तो आपको निकेप लगा लेना, नहीं तो नॉर्मल अब ठीक है। गर्म पानी का सेक करना है। अभी भी सोते समय पैर के नीचे रजाई या तकिया रखना जरूरी, जिससे कि पैर आपका ऊंचा रहे। ऐसा नहीं कि मैंने कह दिया है कि अब आप ठीक हो तो भागम भाग शुरू कर दो, नहीं, धीरे धीरे थोड़े घर वालों से काम करवा लेना, नहीं तो बस घर वाले कहेंगे बोलेंगे लग जाओ काम पे, है ना बेटा? बस ठीक है। हाँ, स्ट्रेट चलो, सीधे, बुड्ढों की जैसे नहीं चलना है। हाँ, ये बात वेरी गुड। जस्ट 1 मंथ 1 महीने पहले डिलीवरी हुई थी। अच्छा। तो उसके अंदर पेल्विस के जो जॉइंट होते हैं, पेल्विस का लॉक होता है। जैसे कि अभी इसके अंदर एक स्केलेटन है, ये पेल्विस का स्केलेटन होता है। तो इसके अंदर पेल्विस का जो डिलीवरी के बाद में स्केलेटन का लॉक खुल जाता है, तो यहाँ से एक फीमर की बॉल के पास से लॉक होता है, तो नसें खिंच जाती हैं। तो उसकी वजह से अमूमन ज्यादातर लेडीजों में ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसकी वजह से पूरे पैर के अंदर स्वेलिंग आना स्टार्ट हो जाती है। तो फिर पेशेंट को उठ के चलने में दिक्कत आती है। ज्यादातर पेशेंट जो होते हैं इनको इस स्थिति में होती है, इनको एमोक्सिसिलिन का इंजेक्शन भी नहीं दिया जा सकता है। क्योंकि बच्चा फीड करता है, 1 महीने का बच्चा होता है, तो ज्यादा हेवी डोज एमोक्सिसिलिन जैसे कि एक अपन कह सकते हैं जख्म सुखाने काम में आती है, खून को सुखाने के काम में आती है, तो वो इनको सोल्ड भी नहीं दिया जा। इस चीज के अंदर हमारी नेचुरल एक्यूप्रेशर पद्धति ही काम में आती है, जिससे कि हम लोग नेचुरल तरीके से हाथ से नसों को खोल देते हैं। क्योंकि डॉक्टर्स की भी मजबूरी होती है कि वो इनको एमोक्सिसिलिन ज्यादा नहीं दे पाते हैं, तो वो लोग भी अपनी जगह सही हैं।
वो लोग इनको पेन किलर्स, हम लोग भी पेन किलर्स देके इनको कंट्रोल में करते हैं। हम लोग कुछ एक्सरसाइज बताते हैं, कुछ हम लोग थेरेपीज करते हैं, कुछ हम लोग इनको, इनके जो पेरेंट्स होते हैं उनको कुछ चीजें ऐसे बताते हैं कि भाई आपने घर जाके इनको पैरों को ऐसे चलाना है, पैरों को ऊंचा रखना है। तो कुछ गाइडलाइन इनको परिवार वालों को बताई दी जाती है ताकि परिवार वालों को सही होता है। और कुछ हम लोग तो मेहनत करते हैं तो ही जाके ऐसे पेशेंट जल्दी ठीक होते हैं। जैसे भी आपने देखा है कि इस पेशेंट के अंदर जब अब से पहले लेके आए 7 दिन पहले, तो इसकी स्थिति ऐसी थी कि ऑटो बाहर खड़ा है, इसको उठा के यूं दरी के अंदर लेके आए थे। और अभी इस पेशेंट की स्थिति है कि आपके सामने ये नॉर्मल तरीके से चल के गया है ये पेशेंट। तो इनसे ज्यादा हमें खुशी होती है कि हमारी मेहनत रंग लाई है। और कुछ परिवार वालों का सहयोग तो होता ही है। पेशेंट्स के सबसे पहले मनोबल नहीं टूटना चाहिए। बस पेशेंट का मनोबल टूट गया तो समझो कि भाई पेशेंट हिम्मत हार जाता है। हर डॉक्टर्स और हर इलाज करने वाले की कोशिश और उसकी खुशी जब मिलती है उसको बंदे को कि जब उसका पेशेंट ठीक होकर उससे बोलता है कि मैं ठीक होके जा रहा हूँ, तो ये हर डॉक्टर जो होता है वो तहे दिल से ये कोशिश करता है कि उसका पेशेंट उसके लिए एक भगवान का रूप होता है और एक हर चैलेंज होता है। उसकी डॉक्टर की कोशिश होती है, हम लोग की कोशिश होती है कि हमें वो पेशेंट को ठीक करना है। कोई भी डॉक्टर्स होता है वो किसी का दुश्मन नहीं होता है। हर पेशेंट सोचता है कि यार डॉक्टर के पास में गए, डॉक्टर के पास में ठीक नहीं हुए। डॉक्टर की जितनी कोशिश हो जी जान लगा देता है। हाँ, लेकिन होते हैं बाय लक किसके हाथ में जस लिखा होता है वो उसी के हाथ में होना होता है। हाँ, ऐसा मैं भी नहीं कहता हूँ कि सब पेशेंट मुझसे ठीक होते, नहीं। हमसे भी बड़े गुरु बैठे हैं और दुनिया में एक से बढ़कर एक गुरु बैठे हैं। उन सबसे मैं ये कहूँगा, हाथ जोड़ के निवेदन है कि मेरी अगर कोई बात आपको बुरी लगी हो तो उसके लिए मैं सॉरी चाहूंगा। और आप लोग भी जो इलाज करते हैं तहे दिल से करें और बहुत जितना आप इलाज करते हैं बहुत अच्छा करते हैं आप लोग भी। बिल्कुल सर, धन्यवाद।